ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وأهل طاعته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم ونياتكم، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الأمي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے محترم دوستو، میرے بزرگو، میرے بھائیو، حضرت علی کرم اللہ وجہہ ان کی بات عجیب ہے. فرمایا انہوں نے: احیا قلبک بالموعظہ، اپنے دل کو زندہ کرو نصیحت کے ذریعے، اپنے دل کو زندہ کرو نصیحت کے ذریعے. نصیحت ایک ایسی چیز ہے کہ انسان جب قرآن اور حدیث کی باتیں جہاں بیان کی جاتی ہے اور اس میں بیٹھتا ہے تو اللہ اس کی برکت سے اس کے دلوں کو زندہ کر دیتا ہے. نصیحت کی بہت ساری چیزیں ہیں. ایک حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا: اطلب نفس کا، اطلب قلب کا فی ثلاثۃ مواطن، تم تین چیزوں میں اپنے دل کو دیکھ لو زندہ ہے یا نہیں. کیسے پتا چلے کہ مائی ہارٹ از الائیو اور ناٹ؟ ہاؤ یو ول کم ٹو نو، کیسے پتا چلے گا کہ میرا دل زندہ ہے یا مردہ ہے؟ کیسے پتا چلے کہ میرا دل زندہ ہے یا مردہ ہے؟ اطلب قلب کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اطلب قلب کا فی ثلاثۃ مواطن، تین چیزیں ایسی ہیں جس میں تمہیں پتا چلے گا کہ تمہارا دل زندہ ہے یا مردہ ہے. یہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بیان فرمایا. سب سے پہلی چیز کون سی ہے کہ جس کو سننے سے ہمیں پتا چلے کہ میرا دل زندہ ہے یا مردہ ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا: عند سماع القرآن، جب تم قرآن کو سنو اور تمہیں مزہ آئے، قرآن سننے سے دل لگے، تو سمجھو تمہارا دل زندہ ہے. اور قرآن سننے سے تمہارا دل اکتا ہے،
कुरान नहीं सुनना है, गाना सुनना है, फुला सुनना है, फुला सुनना है, न्यूज को सुनना है, गाना नहीं, बंद ये किरात को बंद करो, किरात नहीं सुनना है, या किरात के मजमे में बैठे हैं, दिल नहीं लगता है, तो समझो दिल तुम्हारा मुर्दा है। ये थर्मोमीटर बताए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भाई, बहुत आसान है समझने के लिए। इंद समाइल कुरान, कुरान पढ़ने में दिल लग रहा है, कुरान सुनने में दिल लग रहा है, समझो ईमान की वजह से तुम्हारा दिल जिंदा है, वरना ये नाम का मुसलमान है उसका दिल मुर्दा हो चुका है। दूसरी चीज नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में बयान फरमाई, फी मजालिस जिक्र, जिक्र की मजलिसों में बैठो, जिक्र जहां हो रहा हो, जिक्र की मजलिस हो, उस जिक्र की मजलिस में जाने का और उसमें बैठने का तुम्हारा दिल लगता है। वह आज जिक्र की मजलिस होगी उठ के भाग गए, नहीं आता, दिल नहीं लगता है। मेरे और आपके हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फी मजालिस जिक्र, व्हेन यू सिट इन द गैदरिंग ऑफ द जिक्र एंड यू फील सो गुड टू सिट एंड टू डू जिक्र ऑफ अल्लाह ताला, मजलिस में जिक्र सुनने से करने से तुम्हें मजा आ रहा है, बैठने का जी चाहता है, माई हार्ट इज देयर इन द मजलिस, जिक्र मजलिस, तो समझो कि दिल जिंदा अलाइव है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाए। और तीसरी चीज बयान फरमाई, फी औकातिल खलवत, कि आप जब अकेले हो कहीं पर, अकेले हो, उस अकेले में अपने आप को गुनाह से बचाओ। बाहर तो सब बचाते हैं, इन फ्रंट ऑफ द पब्लिक मोमिन होता है, गुनाह नहीं करता है, लेकिन छुपकर ज्यादा गुनाह करता है। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फी औकातिल खलवत, अकेले हो वहां तुम अल्लाह याद, तुमको अल्लाह याद आए। बुखारी शरीफ में एक हदीस है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, 7 आदमी ऐसे हैं जिनको अल्लाह अपने अर्श के नीचे जगह अता फरमाएगा। 7 है, बहुत सारे, लेकिन इस रिवायत में 7 आदमी का खास जिक्र फरमाया है। उन 7 आदमियों में एक आदमी वो है जिसको कोई औरत, खूबसूरत औरत, अल्लाह के नबी फरमाते हैं मालदार औरत, द रिच वुमन, वेरी वेरी ब्यूटीफुल वुमन, उसको इनवाइट करे, उसको दावत दे, आओ जिना के लिए, और ये कहे इन्नी अखाफुल्लाह, मेरे दिल में आई गॉट अ फियर ऑफ अल्लाह, आई एम नॉट गोना डू दिस वर्क, मैं जिना नहीं करूंगा, अगर ये जाने से रुक जाए तो अल्लाह उसको कयामत के दिन अपने अर्श के साये में जगा देगा। जिन कयामत के दिन कोई शैद नहीं होगा, कयामत के दिन देयर विल बी नो ट्रीज, नो हाउसेस, नथिंग, नो शेड एट ऑल, एक चीज होगी वो अर्श होगा, उसके नीचे शेड होगा, वरना कयामत की गर्मी, द हीट ऑफ द डे ऑफ कयामत, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, सही हदीस है कि सूरज एकदम सवा नेजे पर होगा, बिल्कुल इतना करीब होगा, और जमीन कॉपर की होगी, और पसीना ऐसा निकलेगा गुनाह की वजह से, द सम पीपल आर ड्राउनिंग अंटिल द एंकल एंड सम पीपल आर ड्राउनिंग इन अंडर दे ऑन स्वेट अंटिल द नी, सम आर टिल द बक, सम आर ड्राउनिंग टिल द शोल्डर, और कोई तो जबान लगाम का जिक्र भी, अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया मुंह तक पसीना जाएगा, वो गोया पानी, वो पसीना पानी की तरह होगा, उसमें ये डूब जाएगा। ऐसे वक्त में हाथ पकड़ करके अल्लाह अपने साये में जगह नसीब फरमाएंगे, वो होगा कि कोई औरत उसको दावत दे जिना के लिए, सामने से दावत दे और ये यूं कहे सॉरी, आई गॉट द फी ऑफ अल्लाह, ये इसका दिल जिंदा है। दूसरा वो आदमी है इन 7 आदमी में से, इंडिविजुअल अलोन समवे, उसको अल्लाह का जिक्र करता है और करते करते उसकी आंखों से आंसू निकल जाए, उसको भी अल्लाह ताला अर्श के साये में जगा देगा। लोगों के सामने तो जिक्र करके रोते हैं, लेकिन अकेला हो, देयर इज नो वन, ओनली ही इज अल्लाह एंड हिमसेल्फ एंड इज डूइंग जिक्र ऑफ अल्लाह एंड इज क्राइंग आउट ऑफ फी ऑफ अल्लाह तबारक व तआला, फरमाया उसको मैं कयामत के दिन अपने अर्श के साये में जगा दूंगा। ये 3 आदमी है।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इंड समाइल कुरान फी मजालिस जिक्री और नंबर तीन पर फी औकातिल खलवत, कि अगर कुरान सुनने से तुम्हारा दिल मजा है यानी अच्छा है तो समझो तुम्हारा दिल अलाइव है, और कुरान सुनने से दिल उकताता है आई डोंट वांट टू लिसन समझो दिल मुर्दा है, दिल मुर्दा है। नंबर दो, जिक्र की मजलिस में बैठने से मजा आता है, अल्लाह अल्लाह करने से ला इलाहा इल्लल्लाह और अल्लाह इल्लल्लाह करने से मजा आता है समझो दिल अलाइव है, और अगर नहीं है तो समझो दिल मुर्दा है। और नंबर तीन, खलवत में अल्लाह को याद करके रोता है, उस इन तीनों के लिए फरमाया उसका दिल, अगर तुम्हें दिल को देखना हो तो मेरे और आपके आका फरमाते हैं उतलुब कल्ब का फी थलासती मवातिन फाइंड अबाउट योर हार्ट इज अलाइव और डेथ, यू कैन फाइंड इन द थ्री प्लेसेस, नंबर वन इन द समाइल कुरान, व्हेन यू लिसन द कुरान सी योर हार्ट you like it or not, number two fi majalis zikri, number three fi awqatil khalwa, in three places mein agar tumhe maza aata hai samjho tumhara dil iman ki wajah se fresh hai zinda hai warna tumhara dil murda hai. aage allah ke bhi farmate fa illam tajidhu fi hadhihi al mawatini fa innahu la qalbala, in teen jagahon mein jiske dil mein maza nahi hai samjho uska dil hi nahi hai, उसका दिल जिंदा नहीं है। तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अनु फरमाते हैं अहया कल्ब का बिल मौइज़ा, अपने दिल को जिंदा करो नसीहत के जरिए। आगे फरमाते हैं कैसे, फरमाया नव्विरहु बिल हिकमा, अपने दिल को रोशन बनाओ मुनव्वर बनाओ। मैं कहता रहता हूं भाई, अल्लाह कुरान में कह रहे हैं यौम ला यन्फौ, यौम मीनिंग कयामत के दिन, ला यन्फौ दिस गुन नो गोइंग टू बेनिफिट यू, माल वला बनून, माल वला बनून वेल्थ एंड चिल्ड्रन क्या मदद करेगा, इल्ला एक्सेप्ट मन अतल्लाहा, दोज़ हू विल कम बाय अल्लाह बिकल्बिन सलीम प्रोटेक्टेड हार्ट, अल्लाह कहेगा जिसका दिल साफ सुथरा होगा। क्यों भाई, मैं कहता रहता हूं आपको पहले भी समझाया था कि जन्नत मेरे और आपके रहने की जगह है, जन्नत मेरी और आपके रहने की जगह है ना, अल्लाह ताला क्रिएटेड जन्नत वो इन्नल्लज़ीन आमनू व अमिलु सालिहात कानत लहुम जन्नतुन फिरदौस नुज़ुला, अल्लाह ने जन्नत को यूं मुसलमान के लिए बनाया है, ईमान वालों के लिए बनाया है, नॉन मुस्लिम के नहीं है, मुसलमान ईमान हो उसके लिए जन्नत है, पहली जन्नत दूसरी जन्नत तीसरी जन्नत सेवन पैराडाइज अल्लाह ताला क्रिएटेड फॉर द बिलीवर्स, दोज़ हु एक्सेप्ट ईमान एंड डू राइटियस डीड फॉर देम अल्लाह ताला क्रिएटेड जन्नत। लेकिन अल्लाह क्या फरमाते हैं, तेरे घर में एंटर किया और कब्जा करने की कोशिश की शैतान ने, किसके ऊपर, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की, हव्वा अलैहिस्सलाम को डिस्ट्रॉय करने की शैतान ने कोशिश की, तो मैंने क्या किया, तेरे मकान जन्नत में से तेरे दुश्मन को मैंने निकाला है, यो एनमी शैतान इन शैतान लकुम, अल्लाह क्या कह रहे हैं कुरान में आयत यासीन शरीफ में इन शैतान लकुम अदुवुम मुबीन, शैतान इज ओपन एनमी फॉर यू, अल्लाह क्या कह रहे हैं शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है, तुम्हारा यूनिक का मेरा, अल्लाह क्या कह रहे हैं शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है, आई हैव टेकन आउट फ्रॉम योर हाउस फ्रॉम जन्नत, क्यों फॉर यू, मैं चाहता हूं कि तुम जन्नत में आओ वहां शैतान दुश्मन तुम्हारे साथ ना आए, मैंने शैतान को तुम्हारे घर से निकाल दिया और ये तुम्हारा घर था उसमें से मैंने तुम्हारे दुश्मन को निकाला है, और दिल अल्लाह कह रहे मेरा घर है, द हार्ट इज माई हाउस, दिल मेरा घर है, अगर उस दिल में शैतान घुसता है, आदमी गुनाह करता है शैतान घुसता है, तुमने मेरे घर से, क्योंकि ये अल्लाह का घर है, हार्ट इज हाउस ऑफ अल्लाह, मैं नहीं कह रहा हूं हदीस कुदसी فإنه لا يسعني في السماوات ولا في الأرض ولكن يسعني في قلب عبد مؤمن अब्दे मुमिन कल्ब अब्दे मुमिन, अल्लाह कहता है आई कैनॉट फिट इन द हेवंस आई कैनॉट फिट इन द अर्थ बट आई कैन फिट इन द हार्ट ऑफ द बिलीवर्स आई कैन फिट,
یہ میرا گھر ہے, اس میں اللہ کے نور کی تجلی اترتی ہے, یہ دل ہے. اگر تم نے, میں نے تمہارے گھر سے تمہارے دشمن شیطان کو نکالا, لیکن تم لوگ گناہ کرتے ہو اور میرے گھر کو ڈرٹی کر رہے ہو, اس دل میں کبھی توبہ کی تمہیں توفیق نہیں ہوئی. یو ہیو committed so many sins openly and quietly that no one knows. فرمایا تم کیسے جواب دو گے مجھے. I will see your heart on the day of قیامت. اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں, ان اللہ لا ينظر الى صوركم واموالكم. I am not looking at your face, how good you are, how beautiful, how handsome you are, how handsome you are. I'm not going to see your wealth and properties and money. Allah Ta'ala says, inna Allah la yanzuru. I am not seeing your face. I am not seeing your health. I am not seeing your property and wealth, how rich you are. Walaki yanzuru ila qulubikum. I am looking at your heart. Wa niyatikum and your intention. Bhai, main ye baatein Quran aur hadith se aapko samjha raha hu. Allah ke nabi kya kya farmate hain, Allah kya kya farmate hain. Allah keh rahe hain, tum chahe kitna bada maldar ho, kitna hi handsome ho, main usko nahi dekhta, main tumhare dil ko dekhta hu ke tumhare dil mein tumhe Allah kitna basa hua hai. Layyanallahu luhumha wala dima'uha wala ki yanaluhu taqwa minkum. Allah keh rahe hain, tum Bakreed ke din qurbani kar rahe ho, us قربانی کا گوشت مجھے نہیں چاہیے, اس کا پوست نہیں چاہیے, اس کی چمڑی نہیں چاہیے. یو کین یوز ایوری تھنگ, میں تو صرف کس دل سے تم قربانی کرتے ہو تمہارے دل کو دیکھنا چاہتا ہوں. فرمایا وَنَوِّرْهُ بِالْحِکْمَتْ, اپنے دل کو حکمت کے ساتھ منور کرو. میں نے اس دن وینسڈے کو لیڈیز پروگرام میں کہا کہ بہت سارے لوگ آئے حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے پاس, اور آنے کے بعد کہا حضرت when ever you advise us, you don't touch our heart, ہمارے دل میں جاتی نہیں ہے. We listen from here out, listen from here out, ہمارے دل میں اثر نہیں کرتا ہے, بالکل is not affecting our heart. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ, who he was, he have seen 120 صحابہ کرام, he grew up in the wife of نبی صلی اللہ علیہ وسلم's house. He grew up when he was small. His wife used to work for Umm Salma, one of the wives of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. She used to buy everything from market for her. Ab ye Hasan Basri rahmatullah ne itne nek aur itne pious hai, wo unke samne logo ne kaha, unke manne walon ne kaha, hazrat aap jo baat karte dil mein utarti nahi hai. To hazrat ne farmaya, lagta hai tumhara dil soya hua nahi hai, moya hua hai. کیا فرمایا, تمہارا دل سویا ہوا نہیں ہے, مویا ہوا ہے. سونے کا کیا مطلب, ایک آدمی فاسٹ اسلیپ ہے, ہی از اے فاسٹ اسلیپ ہے, اس کو جا کر ہلایا, اف یو شیک ہم واٹ ول ہیپن, ہی ول اوپن ہز آئز, ہی ول آنسر یس واٹ یو وانٹ. بٹ ایک آدمی مردہ ہو چکا ہے, یو سی دی ڈیڈ باڈی از دیئر, آپ کتنا ہی اس کو شیک کرو, اس کو ہلاؤ, وہ جواب دینے والا نہیں ہے. فرمایا تمہارا دل سویا ہوا نہیں ہے, مر چکا ہے. اس پر حضرت فرماتے ہیں دل کو زندہ کرنے کے لیے تم توبہ کرو. فرمایا اللہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ اپنے دل کو زندہ کرو, نور بالحکمہ, حکمت سے یعنی سنتوں سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپناؤ, اس سے دل زندہ ہوگا. وَقَوِّهُ بِالزُّهْدِ, اور دنیا سے, یہ دل کا ٹونک کیا ہے, دل کا اسٹرانگ کرنے کا ٹونک کیا ہے, اللہ کے نبی حضرت علی فرما رہے ہیں وَقَوِّهُ بِالزُّهْدِ, دنیا سے بے رغبتی ہو اور اللہ کی طرف جانے کا تمہیں انتظار ہو کہ جب میرا وقت آئے, لیٹ می ریڈ مائی نماز, لیٹ می ریڈ ڈو مائی عبادت, لیٹ می ڈو مائی ذکر, آئی ہیو ٹو گو دس وے ٹوڈز اللہ, آئی وانٹ ٹو سی اللہ تعالیٰ تھرو دا قبر. کیوں, الموت جسر یوسل الحبیب الى الحبیب, اللہ کو دیکھنا ہے تو ایک چیز ہے, موت آنی ہی آنی ہے, موت کے بغیر آپ اللہ کو نہیں دیکھ سکتے ہیں. اللہ کے نبی فرما رہے ہیں موت از لائک اے بریج, از لائک اے بریج, ایک آدمی ادھر ہے اور نیچے اوشن ہے اور ایک بریج جاتا ہے, ادھر اس کا محبوب ہے, میٹ کرنا ہو, ملنا ہو, تو ادھر سے ادھر بریج کے اوپر سے جانا ہے. فرمایا موت تمہارے لیے بریج ہے, اف یو وانٹ ٹو سی اللہ دین یو ہیو ٹو ڈائی, مرنا تو سبھی کو ہے. اگر کوئی ذات بچی ہے, بچتی دنیا میں, اس سمبڑی سٹے بیہائنڈ ان دس دنیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچتے, لیکن وہ بھی دنیا سے چلے گئے.
वो बाकी रहे, नहीं बाकी रहे, वो भी दुनिया से गए। वी आर गोइंग कुल नफ्स ज़ायकतुल मौत, हमें जाना ही जाना है। एक हस्ती ऐसी है कि जिनको मलिकुल मौत ने इजाजत के बगैर रूह नहीं निकाली, एक हस्ती, और वो कौन है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो मलिकुल मौत बाहर खड़े हैं, उन्होंने परमिशन लिया जिब्रील अलैहिस्सलाम के वास्ते से, सो वी आर हियर टू फैच रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोल, वी आर हियर। तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, फरिश्ते आ चुके हैं, फरमाया जाओ अल्लाह से पूछो मेरे दुनिया से जाने के बाद मेरी उम्मत का क्या होगा, अगर ये जवाब मिले तो फिर मैं आने के लिए तैयार हूं। आई एम वरीड फॉर माई उम्मा। लुक इट, जिब्रील अलैहिस्सलाम फरमाते हैं घबराओ नहीं, अल्लाह आपकी उम्मत को लुक आफ्टर करेगा। तब जाकर मलिकुल मौत को इजाजत मिली। एक हस्ती है जिनके लिए फरिश्तों ने इजाजत ली, मेरे और आपके लिए कोई इजाजत नहीं। सडनली दे कैन कम एंड टेक अवर सोल अवे, मेरे और आपके लिए कोई परमिशन नहीं है, हमारी रूह एनी टाइम वो निकाल के जा सकते हैं। एक ही हस्ती है, लेकिन वो भी जाने से पहले क्या कह रहे हैं? दो चीजें कसरत से उन्होंने बयान फरमाई, बहुत बातें हैं, लेकिन दो चीजें, अस्सला वमा मलकत अयमानुकुम, नमाज को पढ़ना, पंक्चुअली सलाह, डोंट मिस योर सलाह। एट द एंड टाइम ही इज बिक्वेस्टिंग, ही इज टेलिंग द उम्मा, कह रहे हैं भाई नमाज न छोड़ना, नमाज न छोड़ना, और अपने नीचे जितने काम वाले हो, चाहे बीवी हो यानी खिदमत गुजार बीवी हो, बच्चे हो, अपने दुकान में काम करने वाले, उनके साथ नरमी का बर्ताव करना, उनके साथ रहम का बर्ताव करना, ये दो चीजें फाइनल बिक्वेस्ट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये है। उसके बाद फिर कहा तीन मर्तबा अस्सला, और उसके बाद कहा अल्लाहुम्मा रफीकल आला, ए अल्लाह मैं तुझे मिलना चाहता हूँ उन लोगों को जो तुम्हारे साथ आ चुके हैं, नेक लोग, उनके साथ मैं भी मिलना चाहता हूँ। फिर आपकी रूह निकल गई, वरना दुनिया में कोई नहीं भाई, हमें तो जाना ही जाना है। तो कब्र के अंदर में अगर आदमी सक्सेस चाहता है तो वह नवीर हो बिल हिकमा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से, और वह कवी हो बिल ज़हद, ज़हद के माना है दुनिया से, मैं नहीं कहता हूं दुनिया ना कमाओ, खूब कमाओ, लेकिन दिल में दुनिया को जगह ना दो, चारों तरफ जगह दे दो, बहुत कुछ है, लेकिन दिल में कौन होना चाहिए भाई? अल्लाह। जब नमाज का वक्त आ जाए अल्लाह, जब रमजान आ जाए अल्लाह, उसके रोजे, उसकी इबादत, उसकी जकात, सब कुछ दिल में अल्लाह हो, दुनिया खूब हो, नो प्रॉब्लम। साहबा किराम के पास, बादशाहबा के पास बहुत थी, आजकल के सारी दुनिया के मालदार मिल जाए इतनी नहीं हो सकती जितनी उनके पास अब्दुलरहमान बिन औफ के पास थी। बात समझ में आ रही है ना? कोई मना नहीं कर रहा है, अगर मना करना होता तो फिर माल की फजीलत, माल का फुला और फुला हुक्म हदीस में ना आता। मैं ये कह रहा हूं दिल में अगर जगह देना है तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हुक्म को और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को जगह देना है। अगर ये चीज है तो इंसान अल्लाह को याद करता रहेगा। वह कवी हो बेजहद, उसने गोया अपने दिल को मजबूत किया है, किसके साथ? जहद के साथ। दुनिया को छोड़ा है, दुनिया को एक तरफ किया है, और किधर जा रहा है? अल्लाह की तरफ जा रहा है। व्हेन एवर अल्लाह कॉलिंग हिम इज गोइंग। नंबर थ्री, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अनु फरमाते हैं वकर्ररहु बिल फना, बार बार उसको याद दिलाओ दिल को कि एक दिन तुझे मौत आनी है, मौत आनी है। ये देख ये मर गया, देख फुला दफन हो गया, देख फुला की मौत कैसी आई, फुला इस तरह अपने दिल को याद दिलाए, बार बार याद दिलाए। वकर्ररहु बिल फना, और अपने दिल को बार बार याद दिलाओ। वज़िल्लिलहु बिल मौत, और उसको मौत की लगाम पहनाओ कि देख ये गुनाह ना कर, देख ये काम ना कर, देख ये रिश्वत, ये फुला फुला। याद रखो दिल को सुकून नहीं मिलता है गुनाहों से, कभी भी नहीं। चाहे दुनिया के हजारों कोल्ड ड्रिंक पी लो, हजारों कोक पी लो, हजारों पेप्सी पी लो, हजारों चीज, अरे यहां से लेकर पाकिस्तान और हिंदुस्तान और अफ्रीका और सारी दुनिया का सफर करो, इंजॉयमेंट करो, फिर भी दिल को सुकून नहीं मिलेगा। मेरा अल्लाह कह रहे हैं कुरान में अला बिज़िक्रिल्लाही तत्मइन्नुल कुलूब, तेरे जिक्र को अगर सुकून मिलता है तो अल्लाह की याद से मिलता है, और दुनिया की लहो लाभ से कभी भी सुकून नहीं मिलेगा। कुरान में
फरमाया, फरमाते हैं मन आरदा अन जिक्री फइन्न लहू मईशतन दंका वनशुरहू यौमल कियामति आमा, जो मेरे जिक्र से भागता रहा, दोज हु आर रनिंग अवे फ्रॉम माय जिक्र, आओ मैं उनके सीने को घुटन से भर दूंगा, आई विल मेक द हार्ट नैरो नैरो। ये सारी दुनिया मौजूद है, खाना मौजूद है, मकान मौजूद है, पैसे मौजूद है, लेकिन सुकून नहीं है, सुकून नहीं है, घबराहट है, परेशानी है, नींद नहीं आती, ये है फुला है फुला है, कभी एक परेशानी फिर दूसरी परेशानी फिर तीसरी परेशानी। मेरा अल्लाह कह रहे हैं मेरे जिक्र से भाग गया तू, मेरी याद से भागा तू, मेरी नमाज से भागा तू, मेरी इबादत से भागा तू, मेरे कुरान से भागा तू, मेरे जिक्र से भागा तू, मेरी अल्लाह के रास्ते में दी हुई ज़कात से भागा तू। सुन ले सुन ले, तेरा सीना मैं घुटन से भर दूंगा और कयामत के दिन तुझे मैं नाबीना उठाऊंगा। मैं नहीं कह रहा हूं, कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है। और याद रखो, बहुत सारे लोग यूं समझते हम दुनिया में पैदा किए गए, बस बस आराम करो, खाओ पियो मजे करो, खाओ पियो मजे। अल्लाह कह रहे अब हसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा वअन्नकुम इलैना ला तुरजऊन, क्या मैंने तुझे दुनिया में खेल कूद के लिए पैदा किया है, तू मेरे पास आने वाला नहीं है। एक जगह और फरमाया अब अयहसबुल इंसानु अन युतरक सुदा, इंसान क्या सोचता है उसको मौत आने वाली नहीं है। सवाल है, सवाल में कितनी ताकत है, तू सोचता है क्या तुझे मौत नहीं आएगी। वमा खलकना समावाति वल्अर्द वमा बैनहुमा लाइबीन, क्या हमने दुनिया और आखिरत और उसके दरमियान जो कुछ है खेल कूद के लिए पैदा किया। अल्लाह नहीं नहीं नहीं, क्यों? अल्लाह जवाब दे रहा है वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, हमने इंसान को जिन्नात को अल्लाह की याद के लिए, अल्लाह की पहचान के लिए, अल्लाह की इबादत के लिए पैदा किया है। फरमाया लियबलुअकुम खलकल मौता वल हयाता लियबलुअकुम अय्युकुम अहसनु अमला, मैंने जिंदगी दी और फिर मैं तुम्हें मौत भी दूंगा, मैंने जिंदगी को पैदा किया, मौत को पैदा करने वाला अल्लाह। क्यों? अल्लाह कह रहे हैं मैं टेस्ट करना चाहता हूं लियबलुअकुम अय्युकुम अहसनु अमला, तुम में कौन है जो ब्यूटीफुल एक्शन अमल अमाल करने वाले हैं, मैं देखना चाहता हूं, मैं तुम्हें टेस्ट करना चाहता हूं कौन मेरे पास आता है। हां हां, ये न समझना अल्लाह सोया हुआ है, हम जैसे सोते हैं, करो जो करना है। अल्लाह उसका भी जवाब दे रहे ला ताखुदुहु सिनतु वला नूम, याद रखो अल्लाह को ना ऊंघ आती है ना नींद आती है, ही इज नॉट फास्ट असलीप, एंड उसको ऊंघ भी नहीं आती, झोंका भी नहीं लगता। अल्लाह कह रहे हैं मैं सब कुछ देख रहा हूं सब कुछ, और ये भी ना समझना मेरा अल्लाह आजिज है, हजारों लाखों मिलियनों बिलियनों जिन्नात इंसान शैतान कैसे वो बदला लेगा, वो तो एक ही है, दुनिया बहुत बड़ी है। अल्लाह उसका भी जवाब दे रहे हैं मा कान अल्लाह लियुजिज़हु मिन शयइन फिस समावाति वला फिल अर्ध, आसमानों में जमीन में कोई चीज नहीं जो मुझे होपलेस कर सके, जो मुझे हरा सके, जो मुझे आजिज कर सके, मैं अल्लाह इतना ताकत वाला हूं। अल्लाह कह रहे हैं और ये भी ना समझना कि बस अल्लाह गाफिल, अल्लाह गाफिल, हम करो जो करना है। वला यहसबन्नल्लाह गाफिला, वला यहसबन्नल्लाह गाफिला अम्मा यअमलुज़ ज़ालिमून, अल्लाह गाफिल नहीं है, अल्लाह निग्लेक्टफुल नहीं है जालिमों के करतूत से, अल्लाह सब कुछ जानता है। और यह भी ना समझना रात में गुनाह कर लो, छुप छुप के कर लो, किसी को पता ना चले, रात अंधेरा है, कौन देखने वाला है। अल्लाह उसका भी जवाब दे रहे हैं सवाउम मिनकुम मन असरल कौल वमन जहर बिही वमन हुवा मुस्तक़फिन बिललैल वन्नहार, रात में हो या दिन में हो, छुप कर हो या खुल कर हो, पहाड़ के अंदर में हो, गार के अंदर में हो, जमीन के नीचे हो, आसमान के ऊपर हो, तुम जर्रा बराबर जो अमल करोगे, बल्कि एक काले पहाड़ के अंदर में, काली रात में काली चूंटी चलती है, उसकी चलने का आवाज और उसकी लकीर को भी मैं खुद अल्लाह देख सकता हूं। अल्लाह कह रहे मैं सब कुछ जानता हूं, कोई मुझसे छूटने वाला नहीं है। याद रखो एक दिन अल्लाह को जवाब देना है, इसलिए अपने दिल की फिक्र करो, अपने आमाल की फिक्र करो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारो, इंशाअल्लाह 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 ईमान पर मौत आएगी, ईमान पर मौत आएगी और कब्र में अजाब नहीं होगा। यही आमाल हमारे लिए मुनिस गमखार बन जाएंगे, साथी और फ्रेंड बन जाएंगे। राइट साइड नमाज, लेफ्ट साइड रोजा, सर की तरफ ईमान और कुरान, पैर की तरफ उमरा ज़कात वगैरह आ जाएगी। और वो कहेगी ना ना यू कैनॉट पनिश हिम, यू कैनॉट पनिश हिम, ये दुनिया में दिल को साफ लेकर आमाल लेकर आया है। मैं मेरी गुजारिश ये है, सबसे पहले मैं दुआ करता हूँ अपनी जात के लिए, आप तमाम के लिए, सारी उम्मत के लिए, अल्लाह हम सबको सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।